हेलो। हाँ सर साहब। सत साहिब जी। आप भेज दिए थे बात, आप देख लिया, अगला पढ़ लिया, सुन जी। लिया। हम्म। वरना तो निर्णय ये किया है कि भी तेरह तेरह में जो नाम लिया था हम्म। गुरु तक हाँ। उसका ही मतलब कोई विशेष समाधान नहीं है। तो मेरा तो क्या हो सकता है, क्योंकि मैं तो गुरु जी से तो कोई है नहीं, ऐसे ले लिया नाम। और वैसे मैंने अर्जी लगाई थी, 2-3 बार लगाई थी शहर में, हम्म। तो मेरे कोई सुनवाई नहीं हुई। हम्म। एक बार मैंने एक गाड़ी के बारे में और लगवाई थी, गाड़ी मेरी गड़बड़ चल रही थी, हम्म। उसके बारे में लगाई थी। एक बार हरिद्वार जा रहा था, हिसार में गड़बड़ हो गई थी गाड़ी, हम्म। तो वहाँ भी लगाई। तो उसमें भी वहाँ 2 घंटे का काम था, 11 घंटा लगा था हम्म। गाड़ी में। हम्म। तो सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद मैंने अर्जी लगाई थी, क्या भाई ये आप क्या नाम वो संकल्प पाठ का हम्म। संकल्प ले लो, और मतलब ये कर लो काम। वो भी मैंने कर लिया। फिर हम्म। उसको किए हुए भी आज तो 20 रोज 15-20 रोज हो गए। हम्म। मतलब कोई मेरा कोई मतलब वो उनका समाधान कुछ नहीं हुआ। अर्जी उर्जी लगाने की कोई सुनवाई नहीं हुई। तो मैंने ये सोचा है, आप आज ये सब ये सोच दिया भाई गुरु भी थे उस टाइम ही, उस आदमी ने सुने नहीं, तब तो वो मैंने पीछे से लिया है, उसकी सुनाई होनी क्या है। गुरुजी थे उस समय भी 420 ही होती थी। बहुत सारी अर्जियां गुरुजी के पास नहीं पहुंचती थी, लोग बीच में जवाब देते थे। हाँ। अभी अभी शायद ये अर्जी गुरु जी के पास नहीं जाती, ऐसी ना होता ना है। ना, जाती है, लेकिन कोई वीआईपी आदमी की। हाँ ये होता है। जी पूछ रखा था। हाँ। कुल मिला के कोई सुनवाई वाली बात नहीं है। देखो भगत जी, सही है। सुनवाई तो होती है, बहुत भयंकर सुनवाई होती है। अगर आत्मा से पुकार करें तो सुनवाई होती है भगत जी। हम्म, और बीच में एजेंट बनाएंगे तो एजेंट तो अपना कमीशन खाते हैं, आपको पता है। सही है। आप तो अपनी आत्मा से देखो, ज्ञान समझ में आ गया कि भाई सही है, भक्ति सही है, भगवान सही है, तो भगत जी दुख सुख तो भगत जी यहाँ चलेंगे। खुद भगवान आज दुखों में रह के हमें दिखा रहा है कि भैया तुम कौन से सुख की उम्मीद कर रहे हो। यहाँ यहाँ तो तू में भक्ति करनी पड़ेगी दुखों में। हम्म, हाँ, ऐसा कोई कष्ट नहीं आने दूंगा जिससे कि तेरी भक्ति पे आँच आ जाए। बाकी तो भगत जी खुद परमात्मा जेल में बैठा हुआ है, 650 साल पहले क्या क्या हुआ था उनके साथ, इतना तो हमें भी समझना पड़ेगा। अब गुरु जी चश्मा क्यों लगाते हैं भाई? गुरु जी क्यों खांसते हैं जब सत्संग करते हैं तब? क्योंकि बहुत सारे लोग आते थे, गुरु जी मेरे हाथ में दर्द हो गया, गुरु जी मेरी आंख कमजोर हो गई, तो गुरु जी ये दिखाने के लिए सारी क्रिया करते थे कि भाई तुम मुझे तो भगवान मान रहे हो, लेकिन इस काल के लोक में आके मुझे भी इसके नियमों के अनुसार चलना पड़ता है। ये 5 तत्व की देह में आया हूं तो इसमें 36 जोड़ हैं। जवानी से बुढ़ापा मेरे को भी सहन करना पड़ेगा। तो कई तरीके से परमात्मा अपने बच्चों को संदेश देते हैं भगत जी। अगर कोई समझदार हो तो समझ जाता है, नहीं तो गुरु जी से तो खांसी बुखार की भी लोग प्रार्थना कर लेते थे, गुरु जी खांसी हो गई तो भाई गुरु क्या करेगा? गुरु ने डॉक्टर बना रखा, डॉक्टर से परामर्श कर। तो बहुत सारी बातें हैं भगत जी। ठीक है जी, सही है, करेंगे। हाँ सत साहिब जी। भाई जो गुरु बचन पे डट गे रे कट गे फंद 84 के। भाई जो गुरु बचन पे डट गे रे कट गे फंद 84 के।